अंजुमन ए इशाते तालीमद्वारा संचलित अँग्लो उर्दू हायस्कूल अँड ज्युनियर कॉलेज ऑफ सायन्स या ठिकाणी झालेल्या मुला मुलींच्या शालेय क्रीडा स्पर्धेचं बक्षीस वितरण समारंभ कल्याण भवन या ठिकाणी पार या स्पर्धेमध्ये उत्कृष्ट कामगिरी करून यश संपादित करणाऱ्या खेळाडूंना मान्यवरांच्या हस्ते ट्रॉफी मेडल रोख रक्कम देऊन गौरविण्यात आलं तसेच या खेळाडूंना मान्यवरांनी सखोल असं मार्गदर्शनही केलं इसके मार्फ़ जारी ए टी प्राम्री प्राम्री आई टी उर्दू प्री प्राइमरी प्राइमरी स्कूल बेंगलोर्गो हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज ऑफ साइंस इसके वजी अरीज मैदान में तमाम दुनिया के स्कूलों के बीच में खेलों का मुकाबला रस्सी खेच और क्रिकेट का मुकाबला लिया गया था इस मुकाबले में और स्कूल के स्पोर्ट वीक में जो बच्चे फर्स्ट सेकंड थर्ड आए हैं और क्रिकेट के मुकाबले में जो टीमें विनर रही हैं उनको आज बख्शिश वितरण किया जा रहा है मालेगांव के आमदार माननीय मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल उनके हाथों से ये बख्शिश वितरण समारंभ किया जा रहा है आज के इस प्रोग्राम की अध्यक्षता माजी डिप्टी मेयर राजीश शवाद अमीन साहब कर रहे हैं स्कूल के अध्यक्ष शकील अहमद अंसारी स्कूल के खजिलदार मोहम्मद असलम सिराज अहमद उपाध्यक्ष मुजफ्फर हुसैन स्कूल कमेटी के चेयरमैन फैसल अंसारी स्कूल के डायरेक्टर फारूक सर साहब आफरार भैया साहब इस प्रोग्राम में आज यहाँ उपस्थित हैं बच्चों के पारितोषिक वितरण समारंभ एक बहुत ही अच्छे पैमाने पर आज किया गया और बच्चों को बख्शिश का वितरण किया गया आज का ये प्रोग्राम अंजुमा तालीम शैक्षणिक संस्था की से लिया गया यावेळी मालेगाव एम आय एमचे आमदार मुफ्ती इस्माईल कासमी धुळ्याचे माजी आमदार फारुक शहा संस्थेचे अध्यक्ष शकील शाहीन उपाध्यक्ष मुजफ्फर हुसेन दोस्त मोहम्मद अकिल मोहम्मद मोहम्मद सादिक असलम सिराज अहमद फैसल शाखीद अहमद मुख्याध्यापक मुश्ताक अहमद पर्यवेक्षक आरिफ खान यांच्यासह शिक्षक शिक्षकेतर कर्मचारी व विद्यार्थी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते ब्यूरो रिपोर्ट माझा महाराष्ट्र न्यूज धुळे